यार मैंने एक पिछली वीडियो बनाई थी कि हाउ टू ऐड स्लैप साउंड इफेक्ट इन योर वीडियो। तो दोस्तों उस वीडियो में आप लोगों की समझ में नहीं आ रहा था, काफ़ी ज़्यादा कमेंट हैं कि यार एक और नया ट्यूटोरियल्स बनाओ जिसमें हमें और ज़्यादा अच्छे से समझाओ कि अगर किस तरीके से जो हम अपना स्लैप साउंड इफेक्ट है वो अपनी वीडियोज़ के अंदर यहाँ पे ऐड कर पाएंगे। एंड पंच साउंड इफेक्ट्स है दोनों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे। आखिर तो कौन कौन से एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी दोस्तों, हमें यहाँ पे जरूरत पड़ने वाली है काइनमास्टर की, जो कि मैंने यहाँ पे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिया। ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे 16:9 रेशो सेलेक्ट करना है। अपनी वीडियोज़ के अंदर आ जाएंगे आप, सारी की सारी जो वीडियो आपने शूट की है वो आप यहाँ से ले लेंगे। डेमो के लिए मैं ये वाली वीडियो यहाँ से करता हूँ क्लिक। एंड जस्ट मैंने यहाँ पे क्या किया, बेडमिट से 2 स्लैप साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर रखे हैं। एक पंच साउंड इफेक्ट मैंने जो है वो यहाँ पे डाउनलोड करके दोस्तों ये एज अ म्यूजिक आपको यहाँ पे जो है वो यहाँ पे ऐड करना पड़ेंगे, तब जाके आप अपनी वीडियोज़ के अंदर जो है वहाँ पे स्लैप साउंड इफेक्ट ऐड कर पाएंगे। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्या किया, अपनी वीडियोज़ के अंदर गया मैं और यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम में फुल कर देता हूँ। सबसे पहले तो आपको ये मैं जो है वो वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि अभी हमारी वीडियोज़ के अंदर कोई भी वॉइस इफेक्ट्स नहीं है, नहीं मैंने ऐड किया है। इन फ्यूचर मैं अभी यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ विद प्रैक्टिकल, तब आपको मैं बताऊंगा कि अगर किस तरीके से आप भी वो भी लगा सकते हैं, उस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। तो जस्ट मैंने यहाँ पे वीडियो यहाँ पे स्क्रीन पे प्ले की थोड़ी सी। मैं इस वीडियो को यहाँ पे ट्रिम करके भी यूज़ करूँगा ताकि हमारी वीडियो की जो लेंथ है बहुत ज़्यादा लंबी ना हो। तो जस्ट मैंने यहाँ पे किया गया, वीडियो को मैं यहाँ पे इस वाली पोजीशन पे आऊँगा और यहाँ पे वीडियो का थोड़ा सा कट करूँगा ताकि जो मैं हमारा जो यूजलेस पार्ट्स है वो हमारी वीडियोज़ के अंदर यहाँ पे जो डिस्टर्बेशन है वो हमें ना दे। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्या किया, वीडियो को यहाँ पे जाऊँगा, मैं यहाँ पे कैंची पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे इसको जो है यहाँ से ट्रिम कर दूँगा। तो जस्ट मैंने यहाँ पे अभी इसका किया है वो लेफ्ट साइड का कर दिया। एंड जस्ट हमें यहाँ पे क्या करना है, रेड वाली साइड के अंदर जाना है और यहाँ पे इसकी भी थोड़ी सी ड्यूरेशन, यहाँ पे जो बीच वाला पार्ट्स है इसको हमें यहाँ से डिलीट कर देना है। तो जस्ट अभी मैं यहाँ पे वीडियो को प्ले करूँगा तो कुछ इस तरीके का जो है हमारा जो मेन पर्पस का पार्ट्स है वो हमारी वीडियोस के अंदर यहाँ पे रह गया। अब दोस्तों आपको ध्यान से देखना है कि आखिर किस तरीके से जो है वो हम यहाँ पे ऑडियो ऐड करेंगे। आपको यहाँ पे ऑडियो वाले सेक्शन में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आ जाना है डाउनलोड के अंदर। दोस्तों ये मेरा बिडमिट का फोल्डर है, मैंने यहाँ से अगर आप और कोई भी म्यूजिक ऐप डाउनलोडर यूज़ करते हैं तो आप उससे जो है यहाँ से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके आप इसको जो उठा सकते हैं। बहुत आसानी से इसमें सारे फोल्डर आपको मिल जाते हैं। तो जस्ट मैंने आपको यहाँ पे क्या किया, म्यूजिक एज अ म्यूजिक इसको ऐड किया। 1 सेकंड्स का इसमें ओनली म्यूजिक है, ये 1 से 2 सेकंड्स का। अभी तो ये आउट ऑफ मिस्टेक हो रहा है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, थोड़ा सा इसको यहाँ पे जो है स्क्रॉल करूँगा और इस वीडियोस के क्लिप्स को जो है यहाँ पे छोटा कर दूँगा। एंड जस्ट मैं यहाँ पे क्या करूँगा, वीडियो की स्पीड भी है जो अभी मैं यहाँ से थोड़ी कंट्रोल कर दूँगा। पहले यहाँ पे देख लूँगी कि स्लैप साउंड इफेक्ट है वो हमारी वीडियोस के अंदर अकॉर्डिंग जो है वो यहाँ पे एडजस्ट हो रहा है या नहीं। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्या किया, अब स्लैप साउंड इफेक्ट्स हमारी वीडियोज़ के अकॉर्डिंग जो है वो यहाँ पे एडजस्ट हो चुका है। दोस्तों वॉइस आपको नहीं आएगी क्योंकि इसमें माइक अटैच जो है वो यहाँ पे करके रखा हुआ है मैंने, तो वॉइस आपको नहीं आने वाली है। मैं फाइनली आपको जो यहाँ पे लास्ट में जो है वो आउटरो दिखा दूँगा। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्या किया, अब मैं यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर दूँगा और यहाँ पे जो है यहाँ पे एक नया म्यूज़िक ऐड कर दूँगा ऑडियो सेक्शन में। यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे मैं यहाँ पे कर दूँगा क्लिक। ये हमारा रह गया पंच साउंड इफेक्ट्स। अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इस वाली वीडियोज़ की जो स्पीड है मैंने वो यहाँ से कंट्रोल गई। जस्ट मैंने इस वाली वीडियोस की भी जो है यहाँ पे थोड़ी सी स्पीड जो है वो यहाँ से कंट्रोल करूँगा और यहाँ पे जो म्यूज़िक है वहाँ पे एग्जैक्ट पोजीशन पे लाऊंगा। स्पीड सबसे पहले मैं यहाँ पे बढ़ा देता हूँ थोड़ी सी, यहाँ पे 1.34 के अप्रॉक्स यहाँ पे कर देता हूँ। एंड जस्ट मैंने यहाँ पे क्या कि म्यूज़िक जो है वो यहाँ पे अप्रॉक्स यानी बिल्कुल एडजस्ट पोजीशन पे आपको यहाँ पे लेके आना है कुछ इस तरीके से। तो जस्ट अगर दोस्तों आपका यहाँ पे म्यूज़िक लंबा तो आपको यहाँ पे इसको कट करके इसको क्लिक करके आप यहाँ से इसको कट भी कर सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे वीडियो क्लिक की थी। तो जस्ट दोस्तों अभी हमारा जो पंच साउंड इफेक्ट्स हैं जो बुक मारने की आवाज़ होती है वो भी हमारे यहाँ पे ऐड हो चुकी है। जो यूजलेस पार्ट्स है हमारी वीडियोज़ का उसको मैं यहाँ से कर देता हूँ डिलीट कुछ इस तरीके से यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड से। एंड जस्ट मैंने यहाँ पे क्या किया, अभी हमारे दोनों जो फाइनली आउटरो जो है हमें स्लैप साउंड इफेक्ट और पंच साउंड इफेक्ट दोनों यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। अब बाय द वे अगर आप यहाँ पे और कोई भी म्यूज़िक ऐड करना चाहते हैं, जैसे फनी को इसके बाद में मूवमेंट्स ऐड करना चाहते हैं, तो वो भी आप यहाँ पे डाउनलोड सेक्शन के अंदर आकर आपकी जहाँ जोन से फोल्डर में आपके जहाँ कहीं भी जो आपकी फाइल हो वो आप यहाँ से प्लस करके उसको जो है यहाँ पे ऐड कर पाएंगे। सपोज़ करिए मैंने यहाँ पे ले लिया डबल, तो मैं यहाँ पे डबल साउंड इफेक्ट जो है वो यहाँ पे ऐड करूँगा ताकि हमारे वीडियोज़ के अंदर हल्का सा जो एनिमेशन है, वॉइस एनिमेशन है, वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पे क्रिएट हो। तो जस्ट मैंने यहाँ पे डबल जो है पंच साउंड इफेक्ट्स ऐड किया है, यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे मैंने क्लिक करके ऐड किया। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड पर आपको यहाँ पे ऑडियो पर क्लिक करके आप जितने भी म्यूज़िक लगाना चाहते हैं वो भी आप यहाँ से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। एंड जस्ट हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें थोड़ा सा आगे जाना है और यहाँ पे स्पीड कंट्रोल जो है वहाँ से थोड़ी सी और कंट्रोल कर देना है। वॉइस से लेफ्ट साउंड है जो इफेक्ट्स है वो आपको यहाँ पर थोड़ी और राइट की तरफ लेके जाना है यहाँ पे कुछ इस तरीके से। एंड जस्ट हमें अभी जो फाइनली जो वॉइस है वो हमारी वीडियोज़ के अंदर एकदम से ना परफेक्ट लग चुकी है। एंड जस्ट अभी हमारे जो फाइनली आउटरो है वो आप एंड में देखने वाले हैं। लेकिन दोस्तों ये ट्यूटोरियल्स आपको कैसा लगा, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो यार नीचे कमेंट करना। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आप फ्यूचर में कोई भी अपडेट मिस ना कर पाएँ। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ट्यूटोरियल्स हमारे चैनल पर ऑलरेडी मौजूद हैं और
काफ़ी सारे ट्यूटोरियल्स जो हैं वो हमने यहाँ पे स्लैप साउंड इफेक्ट्स के ऊपर ऑलरेडी बना के रखे होते हैं। अगर आपने वो तक अभी तक नहीं देखें तो आप वो जाकर देख सकते हैं। आपको यहाँ पे ऊपर लेफ्ट साइड पे क्लिक करके आप अपने यहाँ पे वीडियोस को जो है वो गैलरी के अंदर सेव कर पाएंगे। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, और ज़्यादा वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पे विजिट